डॉक्टर। क्या नाम है आपका? मेरा नाम नेंगनेई रोज है। मैं मणिपुर से हूँ सर। स्पाइनल कोड गुम्बा नाबा ऑपरेशन तौनिंगाई हाइबा कोई सिंगिदमक्ता चटपा खोटपा बेन तौबा लेपा वाबा अदो ऑपरेशन तौदबीदा असिदा ट्रीटमेंट तौरगा स्पाइनल कोड सु नुंगाइरे लेपा खोटपा तुम्बा दुम नुंगाइखरे। अभी पेन नहीं है 100% डॉक्टर। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज मैं गुवाहाटी पेन एवे सेंटर से और मेरे पास एक पेशेंट आई थी कुछ दिन पहले अनदर स्टेट से। सो जानेंगे, बात करेंगे। नमस्ते। नमस्ते डॉक्टर। मणिपुर से हाउस वाइफ है, कुछ करती है? अभी मैं हाउस वाइफ हूँ। हाउस वाइफ है, ठीक है। यहाँ किस रीजन से आना हुआ आपको? यहाँ मुझे यहाँ स्पाइनल कोड में डॉक्टर दिखाया तो L4 L5 सर्जरी के लिए बोला था और मुझे सर्जरी में मतलब नहीं करवाना था। इसीलिए मेरा फ्रेंड एक था, वो पहले आया था, वो भी ठीक हुआ, उसके थ्रू से मैं यहाँ पे आया हूँ। अभी 6 डेज हो गया, मैं कम्प्लीटली मतलब गायब हो गया। पेन नहीं है? अभी पेन नहीं है। सच बोल रही हैं? हाँ सर, 100% डॉक्टर। लूज बहुत फ्री पूरा फ्री मूवमेंट हो गया। पहले तो चल भी नहीं सकता था, इवन ऐसे बेंड भी नहीं कर सकता। खुश हैं आप? हाँ बहुत डॉक्टर। इचिन इनाउसिंग असे पेन अवे सेंटर गुवाहाटी अमा लैये अदुदा कईगुम्बा स्पाइनल कोड गुम्बा नाबा ऑपरेशन तौनिंगाई हाइबा कोई सिंगिदमक्ता असिदा असि पेन अवे सेंटर दा अदुम ट्रीटमेंट तौबियो। डॉक्टर मासु यामना एक्सपर्ट होये अदुगा मा ट्रीटमेंट तौबसु याम हाये अदुगा एनसु अदुम चटपा खोटपा बेन तौबा लेपा वाबा अदु ऑपरेशन तौदबीदा असिदा ट्रीटमेंट तौरगा हौजिक से ट्रीटमेंट तौबा लोइरब मतुंगदा एगी स्पाइनल कोड सु नुंगाइरे लेपा खोटपा तुम्बा दुम नुंगाइखरे।